हेलो गाइस, दिस इज मिहास एंड वेलकम बैक टू आवर यूट्यूब चैनल। तो दोस्तों, आज हमारे पास है हमारा होम स्पीकर और आज हम करेंगे इस वीडियो में हम करेंगे इस स्पीकर की साउंड टेस्टिंग। तो आप लोगों को मैं सुनाऊंगा कि कैसा इस स्पीकर का सॉन्ग है, मतलब साउंड क्वालिटी कैसा है। तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहना और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को दबा के ऑल पे कर लेना ताकि हमारी वीडियो की सारी नोटिफिकेशन आप लोग को मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको इस स्पीकर के सारे फंक्शन को बता देता हूँ और ये स्पीकर कैसा है देखने में वो भी दिखा देता हूँ। तो आपको अभी दिख रहा होगा कि ये स्पीकर ऐसा है। यह है आपको सॉन्ग को चेंज करने का और वॉल्यूम को बढ़ाने वॉल्यूम को कम करने का आपको यहाँ पे बटन मिलता है और यहाँ पे आप यूएसबी लगा सकते हो और यहाँ पे चार्जिंग का है केबल। और यहाँ पे आपको दिख रहा होगा यहाँ ऑन और ऑफ करने का ये है सिस्टम है। इसको मैं इधर की तरफ अगर राइट साइड में करता हूँ इस बटन को तो ये ऑन हो जाएगा, अब ये ऑफ है। तो चलिए दोस्तों, पहले हम इसे ऑन करके और आपको सुनाता हूँ कि साउंड कैसा है। Welcome to iNext। तो फ्रेंड्स, यहाँ ऑन होने के बाद यहाँ पे ब्लू कलर का टिक जल जाता है, लाइट जल जाता है। और मैं अब आप लोग को इसका साउंड क्वालिटी बताऊंगा। चलिए फ्रेंड्स, अभी मैं इसको अपने ब्लूटूथ से कनेक्ट करता हूँ। फ्रेंड्स, ये अब ब्लूटूथ से कनेक्ट हो चुका है और चलिए अब हम इसका साउंड टेस्टिंग करते हैं। यार आगे शौक ना माड़े माड़ा तेरा यार ना, यार आगे शौक ना माड़े माड़ा तेरा यार ना, बात छोरा करता फेस पे पिठा पे वार ना, यार आगे शौक ना माड़े माड़ा तेरा यार ना, आखर से छोरा सोलिड से हार डाकर से टोरा नीचे से थार हाथ देसी कट्टा कर है यार पार, यार सारे असली चाले सरकार, यार आगे शामी टिक जा बड़े हथियार ना, यार आगे शौक ना माड़े माड़ा तेरा यार ना, यार आगे शौक ना माड़े माड़े मेरे यार ना। तो फ्रेंड्स, आपने इसका साउंड क्वालिटी सुना जो बहुत ही ज़बरदस्त है। तो अब आप सॉन्ग का एंजॉयमेंट लीजिए, लेकिन अगर पूरा सॉन्ग बजा देता हूँ तो मेरे चैनल पे कॉपीराइट क्लेम आ जाएगा, इसीलिए मैं थोड़ा साउंड बजाता हूँ, मतलब सॉन्ग को और प्ले करता हूँ। और अगर आपको इसका साउंड क्वालिटी अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना। जमीन तेरा कैसे थिंक मॉडर्न यारा की स्पोर्ट बिना गदे, यारा की स्पोर्ट बिना गदे बनती सरकार ना, यारा के शौक ना माड़े माँ। याद भरिया मेरा दिल लुट के ने लिया तेरा ठोडिया दिल, कला तेरा यार मेरी रानी कोई ना, तू है मेरा राजा ने तू है मंदिर में।